वेलकम टू माय ब्रांड न्यू व्लॉग। आज हम अपनी नानी के घर का छत दिखाएंगे। हम नानी के घर आए थे लेकिन मैं आपको व्लॉग नहीं दिखा सका था, लेकिन आज हम आपको नानी के घर की छत दिखाएंगे। और छत में बहुत सारे एनिमल्स भी है तो हम आपको एनिमल्स भी दिखाएंगे। और अभी बहुत बैड सीन हो गया है इसलिए हमारे भाई के चील ने अटैक कर दिया तो उसके सर में, और इसका भी व्लॉग हो रहा है। ये भी बहुत डरता है यार, मैं मुर्गी से और नहीं डरता। ये रही मुर्गी, मैं डरता हूँ इनसे। अभी ये तो क्या 1 मिनट में भगाऊंगा मैं। ये देखो हमारा फर्स्ट एनिमल है ये देसी मुर्गी, और सेकंड मुर्गा है ये देसी मुर्गा, और ये हमारी छुटकी मुर्गी। ओए छुटकी चल छुटकी मार। और गाइस हमारी चूड़ियाँ भी मर गई हैं। हमारे कज़न की सबसे फेवरेट तो चूड़ियाँ थी। तो गाइस हम आपको दिखा सकते हैं, मुझे भी बहुत दुख हो रहा है, पता नहीं कैसे मर गई हैं। इसको ये वीडियो अच्छी लगी तो गाइस अगर आप इस वीडियो में न्यू हो तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और लाइक करें, और कमेंट बॉक्स में लिखना कि मैं कौन सा व्लॉग बनाऊं। बंद करो। तो गाइस अब हम अपने बकरे को दिखाएंगे। ये हमारा छुटकुआ, आई मेरा हाथ चाट रहे। ओए चल, अबे भाई बहुत चाट रहा है ये तो। और ये बेचारे का काला मुंह है, बेचारा कैसे काला हो गया। ये देखो मेरे पास आ रहा है। और ये है हमारा शपाटर बकरा। ओए शपाटर बकरे, ओए मेरे सामने बच्चे है बेटू, और तू भी। अबे क्या गिरा रहा है बेटू? अबे भाई गुस्सा हो गया ये तो, मेरे सामने झुकता है बेटा तू, और मेरा हाथ चाटियो मत, और तू भी, वरना बता रहा हूँ बहुत बुरा हशर होएगा तुम्हारा और तुम्हारा भी। और गाइस ये देखें हमारी 2 बत्तख भी है, इतनी प्यारी। और ये हमारा सबसे शपाटर बकरा, और ये हमारा बकरा खाना खा ले यार, इतना दुबला पुदला है। ओए दांत दिखा रहे हैं, 2 दांत दादी दिखा रहे गाइस ये तो। और ये देखें गाइस इनने चोको भरे में इनके। यार कम से कम बकरा कहीं और कर ले, इधर ही करना था क्या? तो गाइस आप देख सकते हैं कि मौसम इतना प्यारा हो रहा है, ये देखें गाइस। और आपको मेरी तरफ से बहुत ईद मुबारक। और रमज़ान का दिन ही चल गया, अब क्या करें, रमज़ान की बहुत याद आ रही है मुझे भी। आप जल्दी से बताएं मुझे कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने पैसे आए। मेरे तो बहुत आ गए गाइस, मेरे तो आ गए हैं पूरे के पूरे 20,000 जमा हो गए मेरे पैसे। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये व्लॉग आज ही ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप जल्दी से जाके सैयद ज़ोरैज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें, लाइक सारे भर दें, और कमेंट्स बॉक्स में भी बताना कि आपको कौन सा व्लॉग अच्छा लगता है मेरा। और ये देखें फाड़ भी है, ये देखें। और बारिश भी बहुत हुई है हमारे यहाँ में, और ये देखें काले बादल भी थोड़े से तो हैं। और गाइस अभी मगरिब होने वाली है तो ये वाला व्लॉग मैं एंड करता हूँ। ओके गाइस, अगले व्लॉग में मिलते हैं।